सुबह के 3 बज रहे हैं। तो मैं जा रहा हूँ आज काम पे। आज मेरा काम को फर्स्ट डे है तो मैं लेके जा रहा हूँ इस पुष्पा को। और कुछ ही लोग आ रहे हैं मेरे साथ में जाने वाले टीम, तो लोगों का मैं वेट कर रहा हूँ। तो आएंगे वो लोग तो हम लोग जाएंगे काम पे। वो लोग वहाँ से आ रहे हैं, कुछ ही देर में पहुँच जाएंगे तो फिर चलेंगे हम लोग काम करेंगे। गाइस तो हम लोग आ चुके हैं, ये देख सकते हो आप लोग। तो काम करते करते हो गया है सुबह, देख सकते हो अभी भी काम चल रहा है और धूप भी बहुत हो गया है, देख सकते हो आप लोग। हमारा यहाँ तो काम फाइनल होने ही वाला है, आप लोग देख सकते हो। काम फाइनल हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। अब हम लोग जा रहे हैं